मैं नम्रता चौगले, नम्रताज होलसम मंत्रा में आपका स्वागत है। ये जो आप ये पत्ते देख रहे हैं, ये अडोसा के पत्ते हैं और इसका हम काढ़ा या सिरप बनाने जा रहे हैं। अडोसा का पत्ता है, ये सूखने लगेगा तो ये पीले रंग का हो जाता है और इसका हम काढ़ा बनाएंगे। और ये काढ़ा बनाने से पहले मैं आपको ये पौधे के बारे में बताऊंगी। अभी जो आपको मैंने पत्ते दिखाए थे उसी का ये पौधा आप देख रहे हैं। मराठी में इसे अडोसा और हिंदी में अडोसा और अंग्रेजी में मलबार नट कहते हैं। ये पौधा आयुर्वेद में औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। असल में दादी नानी के ज़मानों से अडोसा का प्रयोग सर्दी, जुखाम, सूखा खोखला और दूसरी बीमारियों में प्रयोग किया जाता है। अडोसा का एक पेड़ सदाहरित पौधा होता है और वो झाड़ीदार होता है। खेतों के चारों तरफ फेंसिंग बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके पत्ते बड़े और लंबे होते हैं और इसे सफ़ेद फूल आते हैं। आज हम इसके पत्तों से सर्दी, जुखाम और खांसी के लिए जो औषधि काढ़ा बनाते हैं इसी की रेसिपी देखेंगे। सिर्फ इस पौधे के पीले पत्तों का ही इस्तेमाल करेंगे। बाज़ार में जो अडोसा का सिरप मिलता है वो इसी पौधे से बनता है। हम इसके पीले पत्ते ले रहे हैं। वैसे तो इसके और भी फायदे बताए गए हुए हैं। हमारे कोल्हापुर ज़िले में नदी, नाले, रास्ते के बीच, बगल में और खेतों के बांधों पर ये पौधा दिखाई देता है। चलो देखते हैं इसका सिरप कैसे बनाते हैं। पानी अब उबल रहा है, इसमें मैं अडोसा के पत्ते, तुलसी के पत्ते, कटा हुआ अदरक, दालचीनी और वेलची डाल के पानी आधा होने तक बॉईल करूंगी। पानी बॉईल हो रहा है और ये पानी आधा होने तक हम इसको उबाल लेंगे। ये पानी आधा हो गया है और मैं गैस बंद कर रही हूँ और ठंडा होने के बाद में आपको दिखाऊंगी। अभी ये सिरप को मैंने छान के थोड़ा ठंडा होने के बाद ग्लास में रखा है। इसमें गुड़ या शहद डाल के पी सकते हैं।